ये चने के बाद में नमक डालेगा, तो उसके बाद देसी घी डालेंगे। ये टमाटर के छोटे छोटे से पीसेस होंगे। घी डाल, हमारे टमाटर चॉप हो गए हैं सारे छोटे छोटे। अब हम मिर्च, अब इसमें नमक जा रहा है। इसको इतना मिक्स करो, इतना मिक्स करो। ये कंफ्यूज ही है। ये नींबू और नमकीन जा रहे हैं इसमें डालने के। इसमें टमाटर डल चुके हैं और ये कैसे हो गए। अब इसमें ये नमकीन जा रही है गाइस। नमकीन के बाद इतना घोलो ये कंफ्यूज हो जाए। प्लेट में निकालना, उसको 2 पीसेस में कट करना है, सिर्फ 2 पीस। अब इसमें लाई जाएगी डालने। इसको डालने का तरीका होता है, इसको स्पून में लेके फिर डालो तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब इसमें लाई चली गई है, जो एक्स्ट्रा निकाला था वो। अब इसको इतना घोलो कि खाने में बहुत टेस्टी और यमी लगे। गाइस जो बात का काम है ये मेरे लिए छोड़ गया है मेरा भाई, जो कि मैं समेटूंगी। देखो मैं घर का कितना काम करती हूँ गाइस। सो गुड गाइस। तो हम मिलते हैं कल न्यू व्लॉग में। टिल देन बाय बाय। लाइक शेयर सब्सक्राइब।